a jewel that is known as a chita. It's made of decorative shiny paper, and then there are other things which are fixed to the floral crown. But these crowns have been in this shape and this color scheme, this frame, for time immemorial. And eventually you will find that as we process the platform of the chariot, everybody will be eagerly trying to pull a small piece of that tiara and crown, just to carry it home as a memento, as a sacred piece of the ceremony. For it is considered extremely sanctified, extremely auspicious to keep such a piece in one's home. You can see that the Lord is sweating almost, as it were, and some of the colors have been somewhat smudged on the face of the Lord. This is what happens when they are being carried, and as it were the devotee's own anxiety is shared by the deity. Some of the saint poets have described it very beautifully by saying that these deities are ever careful to ensure that no part of the body is injured during this journey, no part of the body receives any hurt during this journey. That's why they surround them from all sides, so that if there is any movement, any difficulty or something, the first hit will be taken by the devotees rather than by the, it will affect the body of the deity in any way. Here, right at the entrance of the Singhadwara or the Lion's Gate, the eastern main entrance of the temple, the cymbal players and the players of the drum, they are now moving rhythmically, swaying their bodies in unison, in harmony, and they are heralding the ceremonial arrival of the deity. Here you get a view of the deity in his full glory just before he enters the inside of the gumuta, or the tower of the gate, which is the eastern gate. And he is being steadied by the devotees, and he is being fanned by a few others with ceremonial fans, and others with flyhis or the alato chamaro. These are the typical names, because they are also not merely the deities, but they are also treated like royalty and like a royal person traveling. They are given all the facilities and all the comfort. Here you can see the goddess Lakshmi with the two elephants seated on a lotus, and below that the floral decoration. That image of goddess Lakshmi is at the entrance of the temple, and this is of course, this is always visible, but from the surface of the gumuta or the tower, the layer of a white layer which was covering the main stones of the spire have since been removed, and now the inside is displayed, and a few cracks have been noticed which will be repaired. During the Ratha Jatra, since the deities do not remain in the temple, it's little easier for taking up the repairs right inside the main temple also. Of course, the work on the Singhadwara is something which has been taken up for the first time after the plaster has been removed. And here you can see the ceremonial fan being sort of moved in for the year. You can see also the holy vessel being carried by a devotee in a container, bamboo container. And here is a small chhatri being brought forward. And to carry on the commentary in Hindi, I now hand over to Sri Ashok Pandey. धन्यवाद सुभाष. यह विहंगावलोकन श्री मंदिर का, भगवान जगन्नाथ जहाँ अपने रत्न वेदी पर विराजमान रहते हैं. आज आषाढ़ शुक्ल द्वितीया के दिन अपने पति पावन यात्रा के लिए निकल रहे हैं. आज के यात्रा से जुड़ी हुई अलग अलग चरणों में पहला पहंडी विजय शुरू हो चुका है, और भगवान बलभद्र पहंडी के साथ
अपने भक्तों के बीच घिरे हुए आगे बढ़ रहे हैं। मैं अपने सहयोगियों के उस बात को और आगे बढ़ाना चाहता हूं। बलभद्र शब्द का प्रयोग यहां पर बल यानी ताकत, और बलभद्र जी की पहली शुरू हो गई है। मैंने अपने दर्शकों को पहले ही बताया था कि यह कोई धार्मिक अनुसंधान मात्र नहीं है, यह रथ यात्रा एक सांस्कृतिक महोत्सव है। यहां जो भी आप देख रहे हैं उसका कोई साधारण अर्थ या महत्व नहीं है, उसका विशेष और खास करके पौराणिक आध्यात्मिक महत्व है। और यही कारण है कि भगवान जगन्नाथ जो यहां रहते हैं, कलयुग में इस प्रदेश को महाप्रभु जगन्नाथ का देश कहा जाता है और इस जगन्नाथपुरी को मर्त्य वैकुंठ कहा जाता है। यह जो दृश्य देख रहे हैं, भगवान जगन्नाथ के बड़े भाई बलभद्र, जैसा कि आप जानते हैं पारिवारिक परंपरा यही है कि सबसे बड़े भाई को हम सम्मान देते हैं, उनका आदर करते हैं और उनकी यात्रा के बाद ही हम अपनी यात्रा शुरू करते हैं। इन भक्तों को जो आप देख रहे हैं, जो तिलंगी बाजा के साथ, वाद्य यंत्र के साथ आपके मॉनिटर सेट पर दिखाई दे रहे हैं, यह परंपरागत वाद्य यंत्र भगवान जगन्नाथ के लगभग 1000 वर्षों की सेवा का प्रतिफल है। हर वर्ष इस तरह की सेवाओं में ये आनंद लेते हैं। गोत पुअ नृत्य, यह भी परंपरा का एक सुंदर दृश्य जिसे आप देख रहे हैं। कितनी उल्लास, कितना उत्साह, कितना आत्मबल, और इस दृश्य को देखकर हमारे दर्शक जरूर खुश होंगे, क्योंकि भक्ति का यह अथाह सागर है, यह त्रिवेणी है दर्शन का, धर्म का और ज्ञान का। ऐसा त्रिवेणी संसार में देखने को नहीं मिले। यह है उड़ीसा की लोक चित्रकला का अद्भुत नजारा। भगवान जगन्नाथ के बड़े भाई बलभद्र जी पहंडी विजय करके रथारूढ़ होने के लिए तैयार, और सिवाय उनके भक्त उनकी सेवा में अपने अपने अलग अलग कर्तव्य का प्रदर्शन करते हैं। अभी फिलहाल आप देख रहे हैं किस उत्साह और उल्लास के साथ ये अपने वाद्य यंत्र का उनकी भक्ति के साथ जोड़कर प्रदर्शन कर रहे हैं। जहां भी हम हैं, जहां भी भगवान जगन्नाथ का नाम सुन रहे हैं, हम अपने आप को, अपने अहंकार का त्याग करके उनकी सेवा में अपने आप को समर्पित कर दें और फिर देखें कि भगवान जगन्नाथ की कैसी अनुपम कृपा आपके ऊपर होती है। और यही संदेश है आज पावन विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा का महाप्रभु जगन्नाथ की ओर से। ये सारे भक्त, इनके ऊपर किसी भी तरह की प्राकृतिक प्रभाव का असर देखने को नहीं मिलता, चाहे बारिश हो, तेज धूप हो, किसी भी तरह की परेशानी का इनके ऊपर कोई असर होने वाला नहीं है, क्योंकि ये भक्ति वलीन है और भक्ति अपने आप में अंधी होती है। और जो जगन्नाथ भक्त है वह अपने आप में सब कुछ जगन्नाथ को समर्पित कर देता है और तब पाता है वह एकता का, शांति का, मैत्री का और भाईचारे का पावन संदेश। इसीलिए विश्व मानवता के केंद्र बिंदु भगवान जगन्नाथ आज अपनी रथ यात्रा पर चल रहे हैं। ये तीनों ही रथ प्रतीक्षा रथ, तीनों ही देव विग्रहों के रथारूढ़ होने का, और कहते हैं रथेतु वामनम दृष्ट्वा पुनर्जन्म न विद्यते। एक बार अगर आपने भगवान जगन्नाथ, बहन सुभद्रा और बड़े भाई बलभद्र को रथारूढ़ देख लिए, आपका जीवन धन्य हो गया। यह गोत्रपुआ नृत्य हमारी ओडिसी परंपरा का एक ऐसा बेमिसाल उदाहरण जिसका प्रयोग आज हर कोई कर रहा है। मैं अपने भक्तों को ये जानकारी दे दूं कि इस वर्ष फरवरी 2012 में 9 फरवरी से लेकर 14 फरवरी तक श्री मंदिर प्रशासन पुरी के गजपति महाराज श्री दिव्य सिंह देव जी, पुरी के शंकराचार्य श्री निशानंद सरस्वती और कोलकाता की श्री जगन्नाथ सेवा समिति ने मिलकर एक ऐसी पहल की जिसके अंदर
लगभग विश्व में